हनीवेल मॉक्सी वेव 100 एक बजट फ्रेंडली यूएसबी साउंड बार है जो सिर्फ 849 रुपीज में मिलता है। इसमें 10W RMS पावर के साथ डुअल 52 nm ड्राइवर्स हैं जो डिसेंट क्लैरिटी और स्टीरियो साउंड एक्सपीरियंस देते हैं। आप इसे लैपटॉप, डेस्कटॉप, फोन या पावर बैंक से कनेक्ट कर सकते हो। सिर्फ USB से पावर लो और 3.85 mm AUX से ऑडियो प्ले करो। इसका कॉम्पैक्ट और प्रीमियम ब्लैक फिनिश डिजाइन डेस्क सेटअप्स के लिए परफेक्ट है। हाँ, बेस लवर्स को थोड़ा डल लग सकता है, लेकिन कैजुअल मूवी, ऑनलाइन क्लासेस या ऑफिस वर्क के लिए ये एक काफी अच्छा ऑप्शन है अंडर 1000।